ये गाड़ी ये गाड़ी आवाज का गाड़ी कोण आवाज करा सर बच्चे रिवर्स करो अरे यार इधर यार लेडीज इधर सवा बज सकते हैं जल्दी करो ना मोबाइल बंद कर ऑफिस साहब किस गाड़ी में? ये उस गाड़ी मैं गाड़ी पठूया हम की चीज के साथ हो गया पता नहीं تشيش الورثة لما كان وقت تشيش ها لما كان وصلت من الورثة ليش الدرس او دروس خصوصا دروس معاه मोटरसाइकिल था हाँ मोटरसाइकिल था इधर नहीं कोई चीज फेंक दिया अच्छा कोई चीज मोटरसाइकिल सामान तो मोटरसाइकिल का फेंका हुआ वो कट गया वो जगह में था तो पहले से फेंक दिया हाँ मुकाबला सोहेल أنا أعتقد